चिकन कीमा बिरयानी, इंस्टेंट चिकन कीमा बिरयानी। ये तैयारी है चिकन कीमा बिरयानी की और देसी होममेड चिकन। ये सारी चीज़ें इंग्रेडिएंट्स हैं। ये मसाले बहुत सारे हैं, इसको हम कम करके डालेंगे। सारे नहीं डालने हैं, कम डालने हैं, बस ये थोड़ा सा वीडियो के लिए मैंने निकाल लिया। और ये है इसमें रेड चिली, ये भी कम डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे। बस इंग्रेडिएंट्स दिखा रहा हूँ आपको। ये चीज़ें हैं और की दो जगह है क्योंकि दो आइटम बनने वाले हैं, इसलिए ये दो चीज़ें बोनलेस है फॉर कीमा चिकन बिरयानी। So guys, we are starting now. Alright. इसमें ऑयल डालेंगे और बस काफी है। पहले थोड़ा प्याज डालते हैं। अब इसमें से ये चीज़ें डालते हैं। इलायची, लौंग, ताकि बिटर टेस्ट ना आए। थोड़ा सा कूट के डाल देंगे इसको। इंस्टेंट चिकन बिरयानी। इंस्टेंट चिकन कीमा बिरयानी। ओके, थोड़ा सा पत्ता डाल देंगे और अब हम डाल देंगे चिकन, जो कि छोटे छोटे पीसेस में है। छोटे छोटे पीसेस हैं, इतना बड़ा बड़ा पीसेस है। गैस के साथ में इसको भून लेंगे। थोड़ा सा नींबू डाल रहा हूँ अभी।
बाकी बाद में डालेंगे। थोड़ा इसको खाली कर देता हूँ। अब हम इसमें राइस डालेंगे। मैंने 2 ग्लास राइस लिए हैं और 2 ग्लास ही, जब कुकर में बना रहे हैं तो 2 ग्लास राइस में 2 ग्लास ही पानी डालेंगे मेजरमेंट के लिए। नमक अकॉर्डिंग टू योर टेस्ट, चेक कर लूँगा मैं इसको पानी डाल के। फिर थोड़ा सा अजीनोमोटो, अच्छा टेस्ट आ जाता है इससे। और साथ में डालूंगा मैं इसमें नींबू। थोड़ा सा नींबू और डालूंगा मैं इसमें भी। और ये ग्रीन चिली के साथ में थोड़ा सा चला दूंगा मैं इसके साथ। थोड़ा सा पीसेस छोटे आएंगे, बोनलेस पीसेस आएंगे, तो ये बड़ा अच्छा मतलब ठीक बिग पीसेस आप कह सकते हो इसको। स्पेशली ऐसी यूजुअली ऐसी बनती नहीं है। इसको कह सकते हैं थिक पीसेस चिकन कीमा बिरयानी। तो ये हो गया। अब मैं इसमें पानी डालूंगा 2 ग्लास। थोड़ा सा नींबू और थोड़ा सा केवड़ा एसेंस और एसेंस है अच्छा सा फ्रेग्रेंस आ जाता है। आपको बिल्कुल ऐसा लगेगा जैसे आप किसी रेस्टोरेंट की बिरयानी खा रहे हैं। तो उसमें थोड़ा सा केवड़ा एसेंस डालेंगे, 1-2 ड्रॉप, 3-4 बजे तो चलेगा। और बस अब इसको कवर कर देंगे। 2 ग्लास चावल, 2 ग्लास पानी और 2 सीटी और इंस्टेंट बिरयानी रेडी। और ये रेडी चिकन कीमा बिरयानी, इंस्टेंट चिकन कीमा बिरयानी।
थोड़ा सा हम लोग कलर डालेंगे। थोड़ा सा एडिबल कलर डालेंगे। और इसको तो हल्के हाथ से बहुत ध्यान से चला देंगे इसको थोड़ा सा। Ready? Yeah, ready. साथ चिकन ग्रेवी, ready?